4-5 कुत्तों ने इसको 3-4 जगह काटा था और बहुत ज़्यादा घायल हुआ था। ये कल आया था हमारे पास। गौरी अंदर आराम से बैठी हुई है अभी फ़िलहाल, जैसा हमें अभी देखने को मिल रहा है। और हम ये अंदर गौरी के रूम में एंटर हुए और अब हम गौरी के घाव देखेंगे पहले से कितने बेटर हुए हैं। और हम इसके टाँकों की भी जांच करेंगे। इसके टाँके ये आप देख सकते हैं काफ़ी भर चुके हैं घाव इसके। फिर हम आए हैं अभय दानम चैरिटेबल हॉस्पिटल सोनपुरा ग्रेटर नोएडा में। आज देखिए गौरी का हाल, आज इसका 7वां दिन है और अपने आप ये आज ये यहाँ पे देखिए घास खा रही है।